हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स. टुडे यू नो इन दिस वीडियो आई विल बी टॉकिंग टू यू फर्स्ट इन द इंग्लिश लैंग्वेज देन इन द हिंदी लैंग्वेज. आई विल फिनिश द इंग्लिश प्रेजेंटेशन फर्स्ट हियर एंड फॉलोड बाय द हिंदी लैंग्वेज बिकॉज मेनी ऑफ आवर कोलीग्स आर टेलिंग दैट दे वॉन्ट इन हिंदी लैंग्वेज. सो आई एम जस्ट डूइंग एन एक्सपेरिमेंट हियर एंड गिविंग in both the languages. To start with, I am giving in English language. Okay, so friends, let us talk today about the best stock. I should not say best right away, but yes, a good stock in the pharma sector, and that is actually the Aurobindo Pharma. Here friends, I would like to tell you one thing, that right from the beginning, since the time I have started giving a YouTube, started my YouTube channel, you know, I have been telling that we must buy the best stock. And we have been doing the technical analysis, you know, only by and large so far. But see, the negligence is no excuse in the share market. Or I will say that negligence is not an intelligence. So to further strengthen, you know, our understanding in the share market, you know, of late I have started talking, you know, once or twice I have spoken of the fundamentals also of the stocks, only to doubly ensure that we are able to choose the best stock. Okay, so today I will be talking about the Aurobindo Pharma, a pharmaceutical giant whose results have come yesterday only. So let us check with some fundamentals of this stock. Friends, first of all, I would like to tell you that this Aurobindo Pharma, you know, it is a Hyderabad-based company which is manufacturing API and the generic products. Now, API means active pharmaceutical ingredients. What are these active pharmaceutical ingredients and what is the generic products? I would just like to explain in the most layman language. Supposing you know you want to cook a vegetable of potato. So potato is your generic product. And all the spices, other spices, there may be coriander, there may be chili, there may be 1, 2, 3, 4 salt and whatnot. Those are known as API. And to manufacture any generic product, you have to use API, that is a must. Aurobindo Pharma is manufacturing both API and the generic product. Now, difference between generic product and the branded product is, generic product does not have a brand name, that is all. So, we have differentiated between API and we have differentiated between the generic products. Then friends, this Aurobindo Pharma, you know, they have exports in 150 countries across the world, number one. More importantly is that because they have generic products, their 80% of their revenues, you know, they are generated from exports. So this is basically an export house, 80%, and domestic consumption is 20%, right? In the previous quarter, because of the corona affair or COVID-19, their sales were hampered and therefore there were little variations. Nevertheless, this grand old Aurobindo Pharma is the excellent options for the last couple of years. Lastly about this is, before I go to the fundamental analysis, is that there have been a very little disturbances of FDA of United States. And therefore, it is one of the safe bet. And let us check out if it is a good bet for the trading. Okay. So friends, you know, the equity here is as small as 58.59 crores. I will say it is a very small equity. And then here I am giving you the 3 years figure, that is 18, 19, 19, 20, 20, 21. Fine. That means the projections for the next year. The market capitalization at present is somewhere about 43 crores. 43 crores 96 lakh 883, and the revenues, if you see, for the last 3 years they are really growing
from 12 to 13, 13 to 14, there is a growth of roughly about 7 to 8%, and the PE ratio is 26.20, 28.15 this year, and it is projected to be 31.20. Friends, actually, what do you mean by PE? Friends, PE means that what price you are going to pay to earn 1 rupee. In other words, if you think this share will give you 1 rupee earning, for that you are going to pay 28 rupees this year and 31 rupees next year. Mm-hmm. That is what is known as PE ratio. And someday we will make a presentation on straight away PE also. The earning per share from 40.44, 48.33, and is projected, you know, if the revenues grows like earlier year, it will be 51.20. So there is a consistent growth in the earning per share. And the return of capital employed, you can see there is a consistent increase. And here actually I had the figure of 21, 22 also, which I have not put because it is becomes a very long presentation. This is showing, you know, the return on capital employed, you know, is showing that it is a consistently they are bettering and bettering their operations. Return on asset, if you see, return on 10.20, 11.30, 9.28, and next year was somewhere around 11 only. Book value, you see how consistently it is growing, 237, 287, 324, 287, 324. I think it is, see, the point is, the book value means actually what? Book value means the total assets you have minus the all liabilities that you have to pay. So the book value actually is consistently increasing, is also a good sign. Here comes the basic story now, that is the EBITDA margin, EBITDA. You see, from 25 to 29, 29 to as much as 35. Now, these are all in crores. If EBITDA is rising, that means they have got enough money. They are generating the money, more money to plow back in the business and again grow in the business. They are plowing back money here. At the same time, if you see, they are increasing their reserves and surpluses also. Here they have put roughly about, say, 700 crores, here also 700 crores, and maybe next year also 700 to 800 crores. So they are increasing their surplus and reserves. At the same time, their EBITDA margin is growing fantastically well. Friends, what I want to say here is that 3 years, actually for 10 years, I have seen the whole growth for this is for the 10 years is very consistent growth it has given. And 12.40% is the growth for the last 5 years, average growth for the last 5 years. 12.40 is very good. So in all the parameters, as well as the financial parameters is concerned, this stock is doing very well. And see the PE ratio. Now you see PE ratio, we say, okay, PE ratio is one of the good factor, not I'll say the final one. PE ratio, if you could see, this is the PE ratio, 26.20, 28.15, and this is the PE ratio of the sector, pharma sector. So if the PE ratio of pharma sector is 31.01, then that means that even in the next year also, it will be a cheap stock, because 31.20 is projected. Let's hope so it comes. And if this grows, you know, point is that this stock is not overvalued. Even today, this stock is not overvalued. Even the next year also, the stock will not be overvalued. The projected figures for the year 2021 is actually 1100. So by all means, this stock actually is reasonably priced, consistently giving growth, lot of money it is generating, and also it has got plenty of reserves and surplus at an equity of 58.59. It's, according to me, it is one of the finest stocks. Okay, friends, this is what I want to say. Therefore, I call, you know, in the entire pharma industry, there are 6-7 companies. This is one of the topmost stock, and I give it a rating of 5 star to this. We can very safely trade into it. One factor is, see, if you have money in your pocket,
you are the happiest person. Here the money is, say how much money is there? It is, and the way it is growing, it is in crores. So I want to say is safe bet to play. Please remain in this stock, least problems, and it is a 5-star company. Thank you very much, friends. If you like the video, please subscribe to my channel. Do not forget to press the notification bell, because people tell me that they are not getting the notification. Sir, please first press the bell. You will get the notification instantly, and join me on Facebook as well. Thank you very much, friends. And now we cross over to the Hindi part of it. Let us me, I am trying this for the first time, that in one video I am giving in both the languages. So let us check back in Hindi language. Friends, आज जो है हम अरबिंदो फार्मा के बारे में बात कर रहे हैं. ये जो अरबिंदो फार्मा है, ये एक दवाई की कंपनी है जो कि हैदराबाद के अंदर कंपनी जो है इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है. ये जो मैन्युफैक्चर करता है, ये एक्टिव फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स बनाती है और साथ के अंदर जेनेरिक प्रोडक्ट्स भी बनाती है. तो मैं आपको बता देता हूँ कि API और जेनेरिक के अंदर फ़र्क क्या होता है. API का मतलब क्या है, अगर आपको समझ लीजिए आलू प्याज मटर की सब्ज़ी बनानी है, तो जो उसमें मसाले पड़ते हैं, 5 तरह के 10 तरह के मसाले पड़ते हैं, वो वैसे ही वो है API. हर मसाले की अपनी अहमियत है, ठीक है. और जो जेनरिक प्रोडक्ट है वो क्या है, आलू मटर की सब्ज़ी में आलू और मटर जो है वो जेनरिक प्रोडक्ट है. किचन जो है वो हमारी लेबोरेटरी है, जो कि इसके किचन जैसे हमारे घर में होती है उसको लेबोरेटरी बोलते हैं, जहाँ खाना बनता है. वैसे ही हैदराबाद जो है वहाँ पर इनकी फैक्ट्री है, ये सब चीज़ें जो है वहाँ पर बनाते हैं. फ्रेंड्स, ये जो अरबिंदो फार्मा है, इसके ये एक बेसिकली एक एक्सपोर्ट हाउस है, और इसके 150 कंट्रीज़ के अंदर इसका जो है एक्सपोर्ट होता है. और जितना पैसा आता है, जितना इसका रेवेन्यू जनरेशन होता है, जितना इसको सेल्स रेवेन्यूज आते हैं, सेल्स से इनकम होती है, उसका 80% जो है वो एक्सपोर्ट बाहर की कंट्रीज से आता है, इसलिए इसको डॉलर मिलते हैं. और दूसरा ये है कि जो 20% जो कंजम्पशन है वो इंडिया के अंदर कंजम्पशन है, ठीक है. तो फ्रेंड्स, ये तो है जहाँ तक इसका सवाल है. अब एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि शुरू से ही मैं ये एक बात को कहता रहा हूँ कि देखिए, आप शेयर मार्केट में अगर आपको डील करना है तो आपको बेस्ट शेयर ही अपने पास में रखने पड़ेंगे, कोई इसके अलावा चारा नहीं है, ठीक है ना. और अगर आपको बेस्ट शेयर रखने, अपने बेस्ट शेयर में ट्रेड करना है, तो टेक्निकल एनालिसिस जो है वो तो हम काफ़ी बात कर चुके हैं. अब जो है थोड़ी फंडामेंटल एनालिसिस की भी बात करनी चाहिए. उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि शेयर मार्केट के अंदर आपको किसी चीज़ की नॉलेज नहीं है, तो इसका किसी का कसूर नहीं है, आप ही का कसूर है. जो किसी चीज़ की अगर आपको ज्ञान नहीं है, तो फिर पैसे से कीमत चुकानी पड़ती है यहाँ पर. तो चलिए देख लेते हैं कि इसके जो हैं फंडामेंटल्स क्या हैं इसके. सबसे पहली बात तो ये है कि इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है आज की तारीख के अंदर जो है वो 43,96,883 रुपये है, ठीक है. अगले साल का भी कैलकुलेट कर सकते हैं, अप्रॉक्सीमेटली मैंने किया नहीं है कैलकुलेट यहाँ पर. और जो रेवेन्यूज़ हैं वो एक साल के वो 12,368 करोड़ थे 18-19 में, 13,000, 14,000 और यहाँ पर कुछ 16,000 के करीब जो है 22-23 के, 21-22 के इसके रेवेन्यूज़ रहेंगे. फ्रेंड्स, ये पी रेशो है. पी रेशो का मैं आपको एक फाइनल समरी बता देता हूँ. क्या है फाइनल समरी, ये है कि आप एक रुपया कमाने के लिए कितना पैसा अरबिंदो फार्मा को देना चाहते हैं. तो एक रुपया कमाने के लिए आप यहाँ पर जो है 26 रुपये देने को तैयार थे 18-19 साल के अंदर. 19-20 यानी कि करंट साल जो ख़त्म हुआ है उसके अंदर 28 रुपये लोगों ने दिए हैं, और अगले साल एक रुपया कमाने के लिए आप 31 रुपये 20 पैसे देंगे. ये है पी का फाइनल मतलब, ठीक है. अब देख लेते हैं कि अर्निंग पर शेयर है. अर्निंग पर शेयर भी आप देख लीजिए, ये कंसिस्टेंटली ये जो अर्निंग पर शेयर है ना, ये ग्रो हो रहा है 40, 48, 51 और आगे. क्यों ये ग्रो हो रहा है, क्योंकि इसकी जो रेवेन्यूज़ है ना वो ग्रो हो रही हैं, इसका जो प्रॉफिट है वो ग्रो हो रहा है, इसका जो एबिटा मार्जिन है, जो एबिटा का मार्जिन कहिए, एबिटा से जो पैसा आता है, काम का जो मुनाफा है, वो कंसिस्टेंटली ग्रो हो रहा है. देखते हैं चलिए आगे. यहाँ पर जो है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए कितना है, जो आपने जो कैपिटल को एम्प्लॉय किया हुआ उसको कितना बेहतरी से आपने यूज़ किया हुआ है, कि ये जो है ये कंसिस्टेंटली यहाँ ये 23% था, बढ़ के यहाँ पर ये 18 थोड़ा कम हो गया, 18 फिर 22 हो गया. अब देखना पड़ेगा कि 22-23 साल के अंदर ये कैसा रहता है. फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं इसका कि रिटर्न ऑन असेट्स देखिए क्या है, 10.2, 11.30, 9.88, कोई खास फ़र्क नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी थोड़ा बहुत फ़र्क तो है.
बुक वैल्यू जो है वो कंसिस्टेंटली इसकी जो है वो इंक्रीज़ होती जा रही है। देखिए सवाल यह है कि बुक वैल्यू जो है ना इंक्रीज़ तो हो रही है, लेकिन ये इसकी हो सकता है ज़्यादा भी हो बुक वैल्यू, लेकिन सवाल ये है कि ये एक प्रीमियम कंपनी है, इसलिए आपको जो प्राइस है ना वो भी थोड़ी सी ज़्यादा देनी पड़ेगी इसकी। जैसे इतने सारे बैंक्स हैं, ठीक है ना, तो जो उसके अंदर जो HDFC बैंक है या कोटक बैंक है या इंडसइंड बैंक है, उसकी आपको प्राइस जो है ना ज़्यादा देनी पड़ेगी, क्योंकि ये प्रीमियम बैंक्स हैं। इसी तरीके से यहाँ भी जो बुक वैल्यू है इसकी, आपको जो बुक वैल्यू जो है ये मैं कहता हूँ कि ये ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन फिर भी फ्रेंड सवाल ये है कि ये प्रीमियम कंपनी है, सेफ्टी ज़्यादा है, पैसे की ज़्यादा कमाई है, इसलिए आपको जो है थोड़ा प्रीमियम भी देना पड़ेगा इसके ऊपर, बुक वैल्यू भी ज़्यादा है। नाउ ये एबिटा मार्जिन क्या है, ये काम का जी मुनाफा है आपका, आपके पास कितना पैसा जनरेट हो रहा है हर साल। पिछले 3 साल में देखिए, ये यहाँ से सब करोड़ के अंदर ये फिगर है, 25,000 करोड़, 30,000, 29,000, 35,000, तो ये कंटिन्यूसली कंपनी के पास जो है ना पैसा आ रहा है। और क्योंकि कंपनी के पास पैसा आ रहा है, इसलिए कंपनी जो है ना वो एक्सपेंड भी कर लेती है, कंपनी प्रोडक्ट्स भी बना लेती है, अब नई नई प्रोडक्ट्स की बना लेती है, और अगर कल को कोई प्रॉब्लम आ जाए तो कंपनी के पास यहाँ भी पैसे है, और जो रिजर्व एंड सरप्लस है वो तो बेतहाशा है, इसके अंदर तो कुछ पूछने वाली बात भी नहीं है, ठीक है ना। अब देखिए रिजर्व एंड सरप्लस कितना है, रिजर्व एंड सरप्लस 58.59 करोड़ की टोटल इक्विटी है, ना के बराबर है। उसके सामने देखिए 12,290 करोड़ का रिजर्व सरप्लस पड़ा हुआ है, 12,967, 13,700, मतलब ये 700 करोड़ रुपया ये हर साल जो है अपने रिजर्व में रख रहे हैं फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए, प्लांट मशीनरी खरीदने के लिए, फैक्ट्री के लिए लैंड खरीदने के लिए, और किसी एक्सपेंशन के लिए इनके जो माइंड में होगा, इनको कहीं से बाहर से जो है ना पैसा लेने की ज़रूरत नहीं है, इनके पास अपना ही पैसा बहुत है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि जितनी भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ हैं जितनी इंडिया के अंदर, सी इसके अरबिंदो के अलावा आप देख लीजिए, ये क्या बोलते हैं, टोरेंट फार्मा है, सिप्ला है, कैडिला है, डॉक्टर रेडी है, और 4-5 कंपनीज हैं जो कि मतलब अच्छी कंपनियों में गिनी जाती हैं, ठीक है। लेकिन क्या है, क्योंकि इसकी इक्विटी सबसे कम है, इसका एबिटा, जिसकी जो एबिटा वैल्यू है वो बहुत अच्छी है, रिजर्व सरप्लस तो बहुत है, कोई दिक्कत ही नहीं है। एक चीज़ और मैं आपको कहना चाहता हूँ पी के बारे में, यहाँ पी देखिए 26, 18, 31, ये तो 21 का प्रोजेक्शन है, नेक्स्ट ईयर द फाइनेंशियल ईयर 20-21 जो कि अभी स्टार्ट हुआ है उसके अंदर, यहाँ पर जो इसका आज की तारीख जो प्रोजेक्टेड है वो 31.20 है, और आज जो है जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री का पी है वो 31.01 है, तो इवन नेक्स्ट ईयर भी ये जो है इंडस्ट्रियल पी से अंडर वैल्यूड ही होगी, ज़्यादा नहीं होगी, ऐसा आज की तारीख में लगता है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप अरबिंदो फार्मा के अंदर अगर आप डील करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अरबिंदो फार्मा एक साउंड कंपनी है, सेफ कंपनी है, और इसके अंदर FDA के कोई इश्यूज नहीं है, एक्सपोर्ट बहुत बढ़िया है, डॉलर ज़्यादा आते हैं, बस और क्या चाहिए हमको। और सबसे बड़ी बात है US FDA जो है ना, जो सब जगह जाके टांग फंसाता है, इसके अंदर बिल्कुल क्लियर, ऑलमोस्ट क्लियर है, साल में 2 बार कहीं प्रॉब्लम हो गई किसी प्लांट में हो गई तो, नहीं तो ठीक है, फाइन। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा हिंदी का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे को लिखिएगा ज़रूर कि आपको हिंदी के वीडियोस इंग्लिश के साथ चाहिए या नहीं चाहिए, दैट इज़ ए मस्ट नंबर 1। और दूसरी चीज़ है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नंबर 2 नोटिफिकेशन को दबाइए। बहुत लोग बोल रहे हैं कि साहब नोटिफिकेशन नहीं आ रही, नोटिफिकेशन नहीं आ रही, आप बेल बटन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आएगी, ठीक है, बेल बटन को दबाइए, और मेरे साथ आप फेसबुक के अंदर भी जो है आप ज़रूर जुड़िए, फाइन। सो फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच, एंड अब ज़रा देख लेते हैं कि ये जो अरबिंदो फार्मा है ये आज की तारीख में इसका जो टेक्निकल चार्ट है charting.com पे वो क्या कहता है, फाइन। सो थैंक यू वेरी मच एंड हैव ए नाइस डे। हेलो फ्रेंड्स, तो आज देख लेते हैं ये जो charting.com क्या बोलता है फॉर अरबिंदो फार्मा। ये charting.com है, ये आ गया है इधर, और ये मैंने सीधा यहाँ पर चार्ट लगा दिया है इसका, ठीक है, और इसके अंदर हम देख लेते हैं अरबिंदो फार्मा, नहीं तो अरबिंदो फार्मा है यहाँ पर, चलो पहले कि हाँ ये है अरबिंदो फार्मा।
नहीं तो कोई भी उसको ले सकते थे यहाँ पर। ये अरबिंदो फार्मा का फ्रेंड्स ये चार्ट सीधा ही आ गया है यहाँ पर, और आप देख लीजिए कि जो मूविंग एवरेजेस हैं ये 10 और 15 की मूविंग एवरेजेस हैं यहाँ पर, ठीक है, और जो कि हम हमेशा लगाते हैं। और जिन लोगों को नहीं पता है उनको बता दूं मैं, मूविंग एवरेज यहाँ से करेक्ट होती हैं, और जो लोअर जो ये RSI MACD है वो यहाँ से होते हैं। आप जरा थोड़ा सा देख लीजिए, तो जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों को मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम इसकी जरा एनालिसिस कर लेते हैं। तो फिलहाल सबसे पहले हम ये देख लेते हैं, यहाँ पर जरा डेट देखिए। सबसे पहले यहाँ पर इसने जो क्रॉस दिया था 373 के ऊपर क्रॉस दिया था 7 अप्रैल को, यहाँ डेट देखिए 7 अप्रैल को इसने 373 पे क्रॉस दिया था, और आज हम 2 महीने में करीब करीब खड़े हैं, और इसने तब से जो है 2 महीने में पूरा का पूरा स्टॉक जो है ना वो डबल हो चुका है, और अभी भी क्रॉस जो है इसका जो है लगा नहीं है। तो फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि 2 महीने के अंदर ये जो स्टॉक है इसकी ताकत देखिए, इसके जो फंडामेंटल्स है देखिए, जिसकी वजह से ये स्टॉक जो है एकदम चढ़ता चला गया है, ठीक है। अभी भी इसका अगर यहाँ पर देखें फ्रेंड्स, इसका जो माउथ है, ठीक है ना, ये माउथ उसका अभी भी खुला हुआ है, ठीक है। हालांकि इसने आज यहाँ पर एक डोजी दिया है, मार्केट वीक थी क्योंकि बहुत दिनों से देखिए ये चढ़ा जा रहा है, मार्केट भी ऊपर जाया जा रही है, तो अभी तो ये ऐसा कुछ बता नहीं रहा है कि मेरे को ऐसा लगता है कि शायद ये फिर ऊपर हो जाएगा। और इसके बाद अगर इसकी जो VIP एनालिसिस के अंदर अगर इसकी हम वॉल्यूम देखें, तो आप ये वॉल्यूम देखिए, वॉल्यूम भी एकदम ऊपर की तरफ ही चढ़ रही है, कोई दिक्कत नहीं है वॉल्यूम के अंदर भी। आज भी ये वॉल्यूम के साथ ही गया है ऊपर, नहीं आज की वॉल्यूम तो ये नहीं है, ये तो कल की वॉल्यूम है, आज की भी वॉल्यूम इधर आई नहीं है। और दूसरी चीज़ ये है कि इसका जो RSI है, ये RSI इंडिकेटर है, ये RSI इंडिकेटर जो है ना ये ओवर शॉर्ट जोन में आ गया है, लेकिन इसने ये कह दिया है कि देखिए ये कभी भी गिर सकता है। लेकिन जब ये यहाँ पर आया था ना करीब करीब 400, उसी टाइम ये ओवर शॉर्ट जोन में आ गया था, लेकिन 400 से 700 हो गया, अभी तक ये ओवर शॉर्ट जोन में ही चल रहा है, तो चलने दीजिए, क्योंकि इसके अंदर जो स्टॉक है ये शायद बहुत ज़्यादा गिर गया था, इसलिए जो है ये स्टॉक रुक नहीं रहा है और चढ़ रहा है। और ये इसका जो मैग्डी है, मैग्डी के अंदर अगर आप देखिए, मैग्डी के अंदर अब दम तो नहीं है मैग्डी का, हालांकि इसकी जो ये ब्लू सिग्नल लाइन है ये भी नीचे आ गई है, और इसका डायरेक्शन भी नीचे की तरफ है, और ये भी नेगेटिव हो गया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये थोड़ा बहुत स्टॉक जो है गिरने के चांसेस रखता है, ठीक है। लेकिन अगर आप हकीकत में देखिए, तो अगर हम देखेंगे तो इसका जो डायरेक्शन है स्टॉक का, आप ये देखिए एकदम ये जो स्टॉक जो है ये अप डायरेक्शन के अंदर है, इसके खतरे की कोई बात नहीं है इसके अंदर। और जब भी इसकी ये जो मूविंग एवरेज है आपस में ज्वाइन हो जाए, तो उस समझ लीजिए कि उस टाइम स्टॉक को जो है बेच देना चाहिए, ठीक है। तो बस यही है कि इसकी जो एनालिसिस है, और फिलहाल अगर हम देखें कि अगर ये गिर के अगर आया भी तो कहाँ तक आ सकता है, तो फ्रेंड्स ये अगर गिर कर बहुत ज़्यादा आया भी तो ये 700 समझ लीजिए, 716 से नीचे तो ये जाना मुश्किल लग रहा है इसका फिलहाल। ये इसकी मैंने दो इसकी ऑलरेडी ले ली है, एक सेकेंड, ये इसकी जो रेजिस्टेंस है, सॉरी इसकी जो सपोर्ट है, सपोर्ट करीब करीब 723 के ऊपर आ रही है, और इसकी जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो यहाँ पर आ रही है, ठीक है, 720। तो समझ लीजिए 720 722 तक ये गिर सकता है स्टॉक, लेकिन मुझे लगता है इतना गिरेगा नहीं, और ये स्टॉक जो है ये ऊपर ही चलता रहेगा। तो फ्रेंड्स बस मैं यही बोलना चाहता हूँ कि कंपनी बहुत बेहतर है, और आप इसके अंदर ट्रेड करिए, और बहुत आप इसके अंदर भरपूर पैसा कमाएंगे। फाइन, सो थैंक यू वेरी मच, हैव ए नाइस डे, प्लीज प्रेस द नोटिफिकेशन बेल, प्लीज प्रेस द सब्सक्राइब बटन, एंड ज्वाइन मी ऑन फेसबुक। थैंक यू वेरी मच।